हेलो दोस्तों, मैं हूं निखिल। आप सब कैसे हैं दोस्तों? ये एविएटर गियर बॉक्स है। ये देख पा रहे हैं, गियर बॉक्स है एविएटर। ये होंडा का एविएटर है। तो गाड़ी भी दिखाता हूँ एक बार मैं। ये होंडा का एविएटर है, ये पुरानी मॉडल का। और इसमें यार गियर बॉक्स में कस्टमर का कहना था कि आवाज़ बहुत आ रहा है करके चला के मैं देखा तो बहुत घर घर की आवाज़ आ रहा था। गियर बॉक्स खोलें, गियर बॉक्स खोलने में देखो क्या हाल है गियर बॉक्स का। कस्टमर कभी ऑयल डलवाया नहीं गियर बॉक्स में। कस्टमर को भी नहीं था कि गियर बॉक्स में ऑयल भी डलता है करके। तो दोस्तों इसको पूरा बेरिंग गियर सब खत्म हो गया, इसका पूरा ख़राब हो गया। देख सकते हैं एक बार बेरिंग कैसा देख लो कैसा हिल रहा है बेरिंग। ये आपको इसमें भी दिखाता हूँ बेरिंग। पानी मारने के बाद ये देख लो कैसा हिल रहा है दोस्तों। ये सब रबड़ी है, उसको पूरा गंदगी। आपको एक और दिखा देता हूँ, ये भी कटा हुआ है। ऐसा बुरा हाल था इसका कि यार बेरिंग था जो सॉफ्ट, ये वाला भी कट गया था पूरा। तो दोस्तों गाड़ी कितना बुरा हाल मत करो यार इसमें। प्लीज़ जब ऑयल डलवाते हो तो इसमें भी ऑयल डलवा ले करो, क्योंकि इंजन का ऑयल अलग होता है और गियर बॉक्स का ऑयल अलग होता है। जितने भी एक्टिवा स्कूटी है, जब गाड़ी है, जितना स्कूटी जितना भी एक्टिवा स्कूटी, उसमें एक गियर बॉक्स आता है। उसमें गियर बॉक्स में अलग से ऑयल डलता है। उसको प्लीज़ डलवा ले करो, ताकि आपकी गाड़ी ऐसा नहीं होगा और जो नुकसान हो रहा है ऐसा नुकसान नहीं होगा आपकी गाड़ी में, क्योंकि सब ख़राब हो गया पूरा। ये आपका बेरिंग, ये गियर, ये वाली भी गियर मेन शाफ्ट, सब गियर ख़त्म हो गए पूरे ये। तो दोस्तों प्लीज़ ऑयल डलवा ले करो। अगर मेरे वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ यार लाइक करना, कमेंट करके बताना कि वीडियो में कैसा लगा, और सब्सक्राइब तो कर ही देना दोस्तों। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।